So hello friends and welcome back to another video from Vipin Sharma Biology Tutorials. This is the next topic of chapter Biological Classification, in which we are going to take the detailed account of RH Whittaker's system of classification. हमें पता है कि सबसे पहले the classification is started at the time of Carolus Linnaeus, which is the two kingdom classification. And what are the two kingdoms that are always constant? Kingdom Animalia and Kingdom Plantae, right? After that, मोनेरा को इंट्रोड्यूस किया गया, जो कि किया था कोपलैंड ने. ओके, सो हु गेव दिस पर्टिकुलर किंगडम मोनेरा? कोपलैंड ने पर्टिकुलरली मोनेरा को इंट्रोड्यूस किया था. देन अगर आप प्रोटिस्टा की बात करें तो हैकल साहब थे, उन्होंने किया था, राइट. एंड आफ्टर दैट द फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन विच इंक्लूड्स प्लांटे, एनिमेलिया, मोनेरा, प्रोटिस्टा एंड अनदर किंगडम दैट इज फंजाई is given by RH Whittaker in year 1969. में RH Whittaker ने five kingdom classification दिया. What are those five kingdoms? Plantae, Animalia जो कि constant थे ही, right? Monera आ चुका था, Protista आ चुका था, then Fungi. So the total number of kingdom now become five. Okay, and this is the reason why it is known as five kingdom classification. Okay. After that बहुत सारी गड़बड़ हुई, बहुत सारे पंगे हुए. वो जो पंगे थे वो एनसीईआरटी में थोड़े अलग तरीके से दे रखे हैं. मैनी स्टूडेंट्स आर गेटिंग कंफ्यूज. टुडे आई विल ट्राई माय लेवल बेस्ट टू रिजॉल्व ऑल द कॉन्फ्लिक्ट्स, ऑल द प्रॉब्लम्स जो कि आपको इस पर्टिकुलर आर्टिकल में हुई थी, राइट. स्टार्ट करते हैं. सो व्हाट आर द फाइव किंगडम? सबसे पहले ये बात कर लेते हैं, थोड़ा सा ओवरव्यू ले लेते हैं. मैं बताता हूँ आपको हर किंगडम के बारे में थोड़ा थोड़ा सा, जिससे कि आप जब पढ़े एनसीईआरटी आपको कुछ देखने की, आपको सिर्फ पलटने की जरूरत हो पेज को, राइट. सो द फर्स्ट वन इज मोनेरा, then it is protista, then it is fungi, then it is plantae, then it is animalia, right. अब एक हाथ बना लो, ठीक है, हाथ बना लो, lower character से higher character पे चलेंगे, and I will make you memorize all the kingdoms in just 2 minutes, right, with all the characters, trust me on that. हाथ बनाओ, monera, protista, fungi, plantae, Animalia in a sequence, right? So monera are what? Monera includes bacteria, and bacteria are what? Prokaryotic organisms. Sabse simplest, prokaryotic, which does not have any kind of cellular organelles, sirf ribosomes present hote hain, and they do not have a well-defined nucleus. Okay, so prokaryotic unicellular organisms. So sabse simple cellularity ke basis pe kya ho sakta hai? Unicellular. Uske baad sare multicellular aa jate hain. And सेल का जो स्ट्रक्चर है उसके बेसिस पे सबसे सिंपल क्या हो सकता है? प्रोकैरियोटिक. सो मोनेरा इज प्रोकैरियोट यूनिसेलुलर, प्रोटिस्टा इज यूकैरियोट यूनिसेलुलर. सो यहां पे एक क्वेश्चन आपको याद हो जाएगा कि द ओनली किंगडम दैट कंटेन प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स इज मोनेरा. दिस इज क्वेश्चन नंबर 1, राइट. एंड द ओनली किंगडम दैट हैज प्रोकैरियोटिक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स इज आल्सो मोनेरा. देन प्रोटिस्टा, प्रोकैरियोटिक यूनिसेलुलर से हम लोग बढ़े, नाउ इट इज यूकैरियोटिक यूनिसेलुलर. नाउ द फोर किंगडम्स, फोर रिमेनिंग किंगडम्स आर ऑल यूकैरियोटिक, बिकॉज मोनेरा इज द ओनली प्रोकैरियोटिक किंगडम. आफ्टर दैट सारे के सारे यूकैरियोटिक है, लेकिन इसमें भी कुछ ना कुछ तो फर्क है, इसीलिए सबको अलग किंगडम में रखा है. दीज आर यूकैरियोटिक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स, राइट. आफ्टर दैट देयर इज फंजाई, द थर्ड किंगडम इज फंजाई. सो व्हाट इज फंजाई? They are multicellular organisms which are obviously eukaryotic, but they depend upon food from different organisms. Here, alag-alag organisms pe food ke liye depend karte hain. They are saprophytic, or we can say that these are heterotrophic. Ye kabhi khana nahi bana pate. Ya to ye parasite honge, ya phir ye kaise bhi karke saprophytic honge, dead and decaying matter pe grow karenge. But they will never synthesize their own food, and their cell wall is made up of chitin. So this special feature make them a little bit different, right? So unicellular prokaryote, unicellular eukaryote, multicellular eukaryote which are saprophytic having chitinous cell wall. Then fourth one is plantae. Plantae ke bare mein aap sab jante hain, these are multicellular, right? These are eukaryotic. There are always some sort of exception, ek aadha organism unicellular ho bhi sakta hai, jaise fungus mein bhi ek aadha koi unicellular aapko milega. So जनरल केस की अगर हम बात करें, सो यहां पर मल्टीसेलुलर होंगे,
यूकैरियोटिक होंगे एंड दे कैन सिंथेसाइज देयर ओन फूड, दीज आर ऑटोट्रॉफिक, ओके, बिकॉज दे हैव क्लोरोप्लास्ट सो दे कैन यू नो यूटिलाइज द सन एनर्जी टू मेक देयर ओन फूड, सो इसीलिए इस तरीके के होंगे. देन लास्ट एनिमेलिया, जिसमें हम खुद आते हैं, तो खुद को देख लो, यू आर यूकैरियोटिक, यू आर मल्टी सेलुलर एंड यू कैन नॉट सिंथेसाइज योर ओन फूड. अब ऐसा मत कहना मेरे घर में तो मम्मी खाना बनाती है, हम उस तरीके से बात नहीं कर रहे, हम बात कर रहे हैं केमिकल्स पे डिपेंड करते हुए या फिर फोटो जो एनर्जी है, इट मींस द एनर्जी फ्रॉम सन, उसको यूटिलाइज करते हुए एंड वी कैन नॉट परफॉर्म दैट फंक्शन. सो वी डू पोजेस होलोजॉइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन एंड वी लैक सेल वॉल. ओके, फंगस में इट इज काइटिनस सेल वॉल, इन केस ऑफ प्लांट्स इट इज सेल्यूलोजिक सेल वॉल, इन केस ऑफ एनिमल्स द सेल वॉल इज एब्सेंट. दीज आर द फाइव किंगडम्स. आई होप यू अंडरस्टूड द कॉन्सेप्ट वेरी वेल कि पांच किंगडम्स कैसे कैसे हैं. नाउ व्हाट इज द क्राइटेरिया डिसाइडेड बाय आरएच व्हिटेकर, जिससे उन्होंने क्लासिफिकेशन करी. सो क्राइटेरिया इज पीसीटी एंड आर. नाउ पीसीटी यू विल अंडरस्टैंड इट इन फिजियोलॉजी, इट इज प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, अगर आपको पता है देन इट्स फाइन. सो इन पीसीटी पी मींस फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप, ओके, देन सी मींस सेल स्ट्रक्चर, देन टी मींस थैलस ऑर्गेनाइजेशन, देन एन मींस न्यूट्रिशन और वी कैन से मोड ऑफ न्यूट्रिशन एंड वी कैन से आर मींस रिप्रोडक्शन, राइट. सो फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप्स क्या होती है, द फर्स्ट कैरेक्टर दैट इज इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप, हाउ वन ऑर्गेनिज्म इज लिंक्ड विद द अदर वन, दैट इज फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप बिटवीन दोज ऑर्गेनिजम्स. आफ्टर दैट सेल स्ट्रक्चर सिंपली मींस वेदर इट इज प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक, ओके, या यूनिसेलुलर या मल्टीसेलुलर. देन थैलस ऑर्गेनाइजेशन, उसमें भी सेलुलरिटी की बात आएगी, लेकिन थैलस हम किसे कहते हैं, विच डू नॉट हैव वेल डिफाइंड व्हाट ट्रू रूट्स ट्रू लीव्स एंड ट्रू स्टेम एंड सम मोर प्लांट्स आर हैविंग वेल डिफाइंड फीचर्स. सो उस तरीके से हम थैलस या फिर बॉडी के स्ट्रक्चर की भी बात करेंगे. After that, nutrition, whether it is holozoic mode of nutrition, whether it is autotrophic, heterotrophic. अगर autotrophic है तो भी उसमें chemo autotrophic है या फिर photoautotrophic. ये सब हम बात करेंगे. और अगला है reproduction. Reproduction का मतलब है कि whether it is asexual or sexual, उसके बारे में भी थोड़ी बहुत बातें होती हैं. So these are the five major things that are taken into consideration. What are those five things? PCT and R. PCT simply means phylogenetic relationship, cell structure, and T means thallus organization, and R simply means mode of nutrition and mode of reproduction. These are the five characters taken by RH Whittaker, and the above given five names are the five kingdom suggested by RH Whittaker in 1969 during his system of classification. Right? So, जहाँ पर confusion आती है, यहाँ तक सब clear है. यहां तक किसी को कोई कंफ्यूजन नहीं आएगी. द मेन कंफ्यूजन गिवन इन एनसीईआरटी इज स्टार्टिंग फ्रॉम हियर. सो आई विल बी टेलिंग यू व्हाट इज गिवन इन एनसीईआरटी, देन आई विल बी टेलिंग यू सम पॉइंट्स दैट यू हैव टू कीप इन माइंड व्हाइल रीडिंग एनसीईआरटी, बिकॉज इफ यू विल नॉट कीप दीज पॉइंट्स इन माइंड यू विल बी गेटिंग डेविएटेड फ्रॉम योर पाथ. आपको ऐसा लगेगा यार ये एग्जाम्पल तो यहाँ पे प्रोटिस्टा में दे रखे हैं लेकिन इसको पढ़ेंगे हम एल्गी में, तो ये क्या चक्कर है, उसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ. In earlier system, there are only two kingdoms, right? So most of the things जो कि पता नहीं थी या जो पता थी सबको प्लांटी में डाल दिया. For example, the bacteria, bacteria को प्लांटी में डाल दिया. Then blue green algae, we can say cyanobacteria, प्लांटी में. Fungus, प्लांटी में. Mosses जो थे, ferns जो थे, यानी bryophyte, pteridophytes जो थे, प्लांटी में. Angiosperms, gymnosperms जो कि प्लांट हैं ही, उनको भी प्लांटी में. So algae, bryophyte, pteridophyte, gymnosperm, angiosperm, which are plants, are kept in plant, that's good. But fungus, cyanobacteria, monerans, that is eubacteria and archaebacteria, are also put in planty, which is not good. Why it is not good? Let me tell you with explanation. Bacteria is prokaryotic and these other higher animals are eukaryotic. Okay, fungus bhi yahan pe aap mention kar lijiye. और ये सारे यूकैरियोटिक हैं, इसका मतलब देयर इज सम प्रॉब्लम, राइट.
क्योंकि प्रोकैरियोटिक यूकैरियोटिक चीजें एक साथ नहीं रह सकती. सो दिस सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन इज नॉट गुड. क्यों? बिकॉज इट हैज पुट टुगेदर प्रोकैरियोट्स विद यूकैरियोट्स. सो दिस इज द वन प्रॉब्लम. ओके, प्रोकैरियोटिक बैक्टीरिया एंड यूकैरियोटिक सारी चीजें एक साथ रख दी. नाउ मोस्ट ऑफ द फंगस आर नॉट एबल टू मेक देयर फूड, बट ब्लू ग्रीन एल्गी एंड मोस्ट ऑफ द प्लांट्स आर फोटोसिंथेटिक. सो दिस क्लासिफिकेशन हैज पुट द फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिजम्स विद नॉन फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिजम्स. ये भी डिमेरिट है. नाउ मेनी ऑफ द थिंग्स आर यूनिसेलुलर. फॉर एग्जाम्पल बैक्टीरिया आर यूनिसेलुलर एंड मोस्ट ऑफ द अदर थिंग्स आर मल्टीसेलुलर. ये भी इन्होंने कुछ भी करके साथ पुट कर दिया. द फंगस शोज सेप्रोफिटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन एंड मेनी ऑफ द बैक्टीरिया कैन सिंथेसाइज देयर फूड. ब्लू ग्रीन एल्गी ऑब्वियसली सिंथेसाइज इट्स फूड. इट हैज क्लोरोफिल ए लाइक पिगमेंट विच इज प्रेजेंट इन हायर प्लांट्स. तो ये अपना खाना खुद बना सकता है. द एल्गी मॉसेस फर्न्स ऑब्वियसली दीज आर फोटोसिंथेटिक. सो देयर इज नो प्रॉब्लम एट ऑल. सो इन्होंने क्या किया, फंगस को भी उनके साथ प्लेस कर दिया. दिस इज ऑल्सो प्रॉब्लम. आफ्टर दैट इफ यू विल टॉक अबाउट द सेल वॉल, देन ऑल दीज थिंग्स पोजेस सेल वॉल. सबके सब में सेल वॉल है, दैट्स व्हाई दे आर यूनाइटेड टुगेदर. ऐसा नहीं था पहले दिमाग नहीं लगाया गया. पहले दिमाग लगाया था उन्होंने, बस ये देखा कि जिनमें सेल वॉल है उनको प्लांटे में डाल दो, जिनमें सेल वॉल नहीं है उनको एनिमेरिया में डाल दो. एंड दैट्स गुड बिकॉज नन ऑफ द एनिमल कंटेन्स सेल वॉल. सो दैट इज अ गुड क्राइटेरिया फॉर एनिमल्स. बट फॉर प्लांट्स ये था कि जिसमें भी सेल वॉल दिखे, चाहे वो किसी भी टाइप के हो, उनको प्लांट में डाल दो, चाहे उसका कोई मतलब हो ना हो, प्लांट में घुसेड़ दिया उसको. वो गलत है. क्यों? क्योंकि बैक्टीरिया में देर इज पेप्टिडोग्लाइकन सेल वॉल. पेप्टिडोग्लाइकन की बनी होती है. इन केस ऑफ आर्की बैक्टीरिया सूडोम्यूरिन की बनी होती है. ओके, इन केस ऑफ एल्गी इट इज सेल्यूलोजिक. इन केस ऑफ प्लांट्स ऑल द प्लांट्स इट इज सेल्यूलोजिक. इन केस ऑफ फंगस इट इज काइटिनस. ओके, यहां पे काइटिन की बनी होती है. सो देयर इज डिफरेंस इन सेल वॉल स्ट्रक्चर. So we must place it in some other kingdom. That's why according to RH Whittaker system of classification, fungus is given another space. कि भाई आप इसमें रहो, आपकी जो cell wall है सबसे अलग है. So उनको उसमें place कर दिया गया. Right? So यहाँ पर क्या था? All the things are placed in planting, but there are different kind of things. For example, the cell wall structure that we have talked about is also a major difference. जो कि सब में difference था. उस डिफरेंस के बेसिस पर अलग अलग किंगडम्स बनाई गई एंड नाउ दीज आर प्लेस्ड इन वेरी वेल ऑर्डर. वी नो दैट बैक्टीरिया बीजे आर पुट इन मोनेराज. ये बैक्टीरिया हैं तो इनको मोनेरा में रखा गया है. देन फंगस इज अनदर किंगडम. एल्गी मॉसेस फर्न्स दीज आर प्लेस्ड इन प्लांटे. सो नाउ इट इज क्वाइट सेटिस्फैक्टरी कि एटलीस्ट इनके लिए अलग सा स्पेस दिया गया है. आफ्टर दैट इन्होंने क्या किया, यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर जो मैंने बताया था आपको प्लेस कर दिया साथ में. इन्होंने अलग से एग्जांपल दिया हुआ है दैट स्पायरोवेरा एंड क्लेमाइडोमोनास व्हिच आर प्लेस्ड अंडर सेम ग्रुप. ये सेम ग्रुप के हैं एल्गी के, लेकिन तब भी इनमें डिफरेंसेस हैं बिकॉज दीज आर यूनिसेलुलर एंड मल्टीसेलुलर. इनको साथ रख दिया गया जो कि अब ज्यादा प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि मेन कैरेक्टर्स पे जिन पे फोकस किया गया है दैट मेन कैरेक्टर्स आर वेदर दे आर फोटोसिंथेटिक और नॉट, व्हाट इज द नेचर ऑफ देयर सेल वॉल. राइट, सो स्पायरोवेरा यहां पे थोड़ा सा डिफरेंट हो जाता है हर चीज में. क्लेमाइडोमोनास पक्का एल्गी ही है, ये हम लोग जानते हैं. जो क्लेमाइडोमोनास को हम एल्गी में पढ़ेंगे, यू विल गेट टू नो अबाउट द स्ट्रक्चर ऑफ क्लेमाइडोमोनास दैट यस इट पोजेस ऑल द सिमिलर कैरेक्टर्स विद डिफरेंट एल्गी. जो बाकी सब एल्गी में कैरेक्टर हैं सेम कैरेक्टर आर प्रेजेंट इन क्लेमाइडोमोनास. राइट, सो मल्टीसेलर और यूनिसेलर का ये एग्जाम्पल एनसीईआरटी में दिया हुआ है, यू हैव टू मेमोराइज इट. नाउ कंफ्यूजन इज क्रिएटेड दैट अ स्टेटमेंट इज गिवन प्रोटिस्टा हैज यू नो Protista had made these two groups come together under this classification. Kaun-kaun se group? There is Chlamydomonas and Chlorella, which are basically the plants. Or we can specifically say it is algae, right? हम यहाँ पे देख सकते हैं. Because their cell wall is cellulosic, right? And Paramecium and Amoeba, which are animals. राइट, अकॉर्डिंग टू द सेल वॉल स्ट्रक्चर कुछ ऐसी बात हुई कि इनको हम एनिमल में रख दें
और इनको हम प्लांट में रखते हैं और इनको बॉट टुगेदर किसने किया, प्रोटिस्टा में. दिस इज गिवन इन एनसीईआरटी, बट वी नो वेरी वेल वी डू नॉट स्टडी क्लेमाइडोमोनास और क्लोरेला अंडर प्रोटिस्टा, वी यूज टू लर्न देम अंडर एल्गी. सो व्हाट इज द प्रॉब्लम, द प्रॉब्लम इज दैट इट इज ऑन द बेसिस ऑफ अ फ्यू कैरेक्टर. हमने सेल वॉल को देखा, हमने हो सकता है मोड ऑफ न्यूट्रिशन को देखा, या फिर एक दो और चीजों को देखा और हमने ये कंक्लूड कर दिया दीज आर प्रोटिस्टेंट्स. बट अकॉर्डिंग टू RH Whittaker सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन, व्हेन वी टेकन इनटू अकाउंट द फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप, वी फाउंड दैट दीज बिलोंग टू डिफरेंट क्लासेस. ये अलग अलग क्लासेस को बिलोंग करती हैं. ये बात ठीक है, इनको किसी जमाने में प्रोटिस्टा में रखा गया था, लेकिन एनसीईआरटी में ये मेंशन नहीं है कि ये किस किंगडम के और किस पर्टिकुलर क्लासिफिकेशन सिस्टम के अंडर ये बात कही गई है. राइट, पहले ऐसा हुआ था, मानने में कोई बुराई नहीं है, लेकिन आज के दिन में ऐसा नहीं है, बिकॉज वी आर गोइंग टू रीड दीज पर्टिकुलर थिंग्स अंडर एल्गी. सो हम ये क्यों मान के चले पहले ही चैप्टर में कि दीज बिलोंग टू प्रोटिस्टा, विच इज रॉन्ग. सो जस्ट थिंक अबाउट दैट, दिस इज अकॉर्डिंग टू फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप, बिकॉज वी हैव टू टेक ऑल दीज कैरेक्टर्स इनटू अकाउंट. जब हर कैरेक्टर को डीप में सोचेंगे तभी एक पर्टिकुलर क्लासिफिकेशन का सिस्टम हमारे पास आएगा, एंड अकॉर्डिंग टू दैट क्लासिफिकेशन सिस्टम दीज बिलोंग्स टू डिफरेंट क्लासेस, दीज आर नॉट इंक्लूडेड इन प्रोटिस्टा राइट नाउ. हमें पता है क्लेमाइडोमोनास और क्लोरेला एल्गी में है. क्लोरेला का आपने नाम सुना होगा, एडिबल एल्गी, राइट. सो इस तरीके से क्या था, थोड़ी सी कंफ्यूजन थी, मैं रिवाइज करवा देता हूँ लेक्चर आपको, आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि ये जो है हमारे बेसिक्स तैयार करेंगे आगे हम जो पढ़ने वाले हैं उसके लिए. सो द वेरी फर्स्ट थिंग इज फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन, व्हाट आर दोस, मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटे, एनिमेलिया. देन फाइव ऑफ द कैरेक्टर्स आर टेकन इनटू कंसीडरेशन, पीसीटी दैट इज फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप, सेल स्ट्रक्चर, थैलस ऑर्गेनाइजेशन, एंड एनआर दैट इज मोड ऑफ न्यूट्रिशन एंड रिप्रोडक्शन. पांच किंगडम, पांच कैरेक्टर्स. आफ्टर दैट देर आर डिफरेंट काइंड ऑफ प्रॉब्लम्स, बिकॉज अकॉर्डिंग टू सेल वॉल स्ट्रक्चर सबको प्लांट मान लिया गया, लेकिन देर इज डिफरेंस बिटवीन यूनिसेलुलर, मल्टीसेलुलर, देर इज डिफरेंस बिटवीन फोटोट्रॉफिक एंड सेप्रोफिटिक, देर इज डिफरेंस बिटवीन प्रोकैरियोटिक यूकैरियोटिक, देर इज डिफरेंट सेल वॉल स्ट्रक्चर इन ईच ऑफ द इंडिविजुअल. दैट्स व्हाई दिस अर्लियर सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन वॉज डिस्कार्डेड. इसके बाद RH Whittaker के हिसाब से अगर हम देखे जाए तो हमें कुछ पांच किंगडम्स मिले जिनमें हमने अकॉर्डिंगली इनको लगाया. अर्लियर क्लासिफिकेशन में स्पायरोगायरा एंड क्लेमाइडोमोनास वर पुट टुगेदर, विच इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ मल्टीसेलुलर एंड यूनिसेलुलर, विच इज रॉन्ग. आफ्टर दैट देयर इज अ स्टेटमेंट दैट प्रोटिस्टा ब्रिंग टुगेदर दीज एनिमल्स, और वी कैन से दीज ऑर्गेनिजम्स, एनिमल्स नहीं हुए यहाँ पे. सो क्लेमाइडोमोनास एंड क्लोरेला और आपका जो पैरामीशियम है एंड अमीबा है, इनको साथ लेके आया वो. ओके, लेकिन हम इनको पढ़ते हैं एल्गी में, राइट. हम इनको एल्गी में पढ़ेंगे बहुत ही ज्यादा डिटेल में. सो जो ऊपर वाले दो हैं इनको अभी निकाल दिया गया है. ऑन द बेसिस ऑफ व्हाट, देयर सेल वॉल स्ट्रक्चर इज आल्सो डिफरेंट, एंड वी विल टॉक अबाउट फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप. अगर हम उसकी बात करें तो भी ये दोनों सबसे अलग है, उस हिसाब से भी ये प्लांट्स में ही जाएंगे. दीज आर फोटोसिंथेटिक, और काफी सारी ऐसी चीजें हैं जो इन्हें प्लांट से कॉमन बनाती है, प्लांट से सिमिलर बनाती है. सो आई होप यू गॉट द लेक्चर वेरी वेल, आपको बहुत समझ में आया होगा इससे. अगर आपको समझ में आया देन डू हिट लाइक बटन, शेयर दिस वीडियो विद योर फ्रेंड्स. इन द नेक्स्ट वीडियो वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट अ टेबल गिवन इन एनसीईआरटी व्हिच विल गिव यू अ क्विक ओवरव्यू अबाउट ईच एंड एवरी किंगडम गिवन इन एनसीईआरटी. उसका ओवरव्यू आपको बहुत जल्दी मिल जाएगा. उसके बाद हम लोग करेंगे थ्री डोमेन सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन, जो मैंने पहले भी कहा था वो मैं आपको आज कराऊंगा फॉर श्योर, और उससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी क्योंकि वहां से क्वेश्चन जिपर में पूछा जा सकता है. ओके, एंड आफ्टर दैट वी विल प्रोसीड टूवर्ड द मोनेरा, देन प्रोटिस्टा, देन फंजाई, एंड वी हैव सेपरेट टॉपिक्स और वी कैन से सेपरेट चैप्टर्स फॉर प्लांटे एंड एनिमेलिया. सो वी विल बी डीलिंग विद प्लांट्स एंड एनिमल्स इन डिटेल, राइट. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, सब्सक्राइब टू माई चैनल, प्रेस द बेल आइकन फॉर श्योर. थैंक यू सो मच.